अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जनाब यूट्यूब चैनल दे पे मैं बशीर अहमद कारलू। जनाब अल्लाह बख्शे इन लोगों को एक गां फरोख्त करेंदे पैन और गां ज़बरदस्त है। अगर किसी भाई को ज़रूरत हो, अगर कोई बंदा शौकीन होवे, वैसे किसी बंदे के लिए फ़रोख्त नहीं, शौक़ रखने वाला और इसकी खिदमत करने वाले के लिए ये गाय फ़रोख्त है, वरना ये फ़रोख्त भी नहीं। जो इस गाय को समझता है उस बंदे रब्ता भी करे। हमारा व्हाट्सअप नंबर मेरा भी है और इस मालिक का भी नंबर है। माशाल्लाह थोड़ा थोड़ा टोर खड़ा, माशाल्लाह ये गाय को देखने से इंसान का दिल खुश होता है। माशाल्लाह परली सफेद बंदर देख दी से साफ नजर आती। माशाल्लाह ये गाय देखिए और मालिक से भी पूछते हैं और इसका पिछले साल जितना दूध निकला वो भी पूछते हैं कितना, और इसकी खुराक के बारे में तो आपको पता चलेगा ये क्या खाती है। माशाल्लाह ये पहाड़पुर ज़िला लिया वाली साइड पे ये गाय फरोख्त होने वाली है। अगर किसी भाई को ज़रूरत हो तो ये मालिक हैं, ये इतना शौक़ रखने वाले हैं। ये देखें ये शेड वगैरह भी बने हुए हैं। ये ना इनका कोई कारोबार है, ये ज़िम्मेदार है और इसके पास गाय है। और जिस गाय को देखें माशाल्लाह ये बहुत मोटी ताज़ी गाय है। ये शौक़ वाला आदमी होने वाला इधर की दिया, ये शौक़ वाले आदमी हैं। ऐसी गाय अल्लाह पाक हर बंदे के नसीब करे। ये बंदर देखी दी जो उन्हें वाला उसे की दिया। माशाल्लाह ये मालिक से पूछ रहे हैं ये भैया ने तो पिछले साल ई गांव का कितना खीर कढ़ाई? तकरीबन 25 किलो 2 टाइम। अच्छा तो ये वारा कितना है? माशाल्लाह जनाब ये तीसरा वारा गाय गब्बन है। इनकी नस्ल का लोगों को पता हो सदेंदे नस्ल का कोई पता नहीं। ये आप नस्ल खुद बता रही है। माशाल्लाह ये देखिए सुभान अल्लाह बड़ी प्यारी गाय है। अगर ये गाय किसी को पसंद आ जाए तो ये मलिक इरफान का नंबर और व्हाट्सएप इनका भी है, मेरे घर के नज़दीक है। अगर वीडियो वगैरह अगर आपको फिर भी पसंद ज़रूरत हो तो हम वीडियो दूसरी बार भी आपको भेज सकते हैं, रब्ता भी कर सकते हैं। इसका चड्डा देखिए और इसकी कोई चीज़ की फिर भी शर्म नहीं करना माशाल्लाह, क्योंकि हम बार बार दिखा सकते हैं। ते जिस तरह की बार बार कहो हम इसकी वीडियो बना सकते हैं, रब्ता कर सकते हो, खुद मालिक से कर सकते हो। मेरा कोई कमीशन नहीं होता, खुद इन लोगों से रब्ता कर लें। ये मेरे हमसाया हैं, बिल्कुल बिल्कुल मेरे नज़दीक हैं। मुझसे भी शर्म नहीं करना, मुझे भी कह देना जो चीज़ अच्छी है और इसके पैसे भी अच्छे होंगे माशाल्लाह। हाँ ये तकरीबन 20 दिन के बाद ये बच्चे देने वाली है। ये मुझे बात भूल गई थी माशाल्लाह। अगर किसी भाई को ज़रूरत हो तो माशाल्लाह ये रब्ता कर सकते हैं। ठीक है, सारा चैनल अच्छा लगे तो सब्सक्राइब करना, लाइक करना, मेहरबानी।